हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। मेरा नाम है जाबिर, आप देख रहे हैं जाबिर मेडिकल हेल्प। कैसे हो आप? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। आज की वीडियो में हम सिरप रेस्पिरा 100 ml के बारे में पूरी जानकारी लेंगे। कंपोजिशन, यूजेस, प्राइस, डोज, साइड इफेक्ट, किस कंपनी का प्रोडक्ट है, जेनरिक है, एथिकल है, सब कुछ जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, रेस्पिरा बहुत सालों से मार्केट में आता है और इसकी कीमत है, आप देख सकते हैं, ये 100 ml में आता है। इसकी कीमत, ये बहुत ही सस्ता प्रोडक्ट है। इसकी कीमत आप देख सकते हैं 23.50, 23 रुपये 50 पैसे है। और इसके कंटेंट की बात करें तो 5 ml में एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड 15 mg, 15 mg और साल्बुटामोल 1 mg और गेफेंसिस इसके अंदर है 50 mg। ये तीन कंपोजिशन से इसको तैयार किया गया है, एम्ब्रोक्सोल, साल्बुटामोल और गेफेंसिन से। ये सिरप आता है 100 ml का। ये रेस्पिरो बहुत सालों से मार्केट में आता है। इस प्रोडक्ट को जेनो फार्माटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड मैन्युफैक्चर कर रही है। ये बहुत ही सस्ता प्रोडक्ट है, भारत का सबसे सस्ता है ये, जिससे खांसी को बहुत ही जल्दी आराम मिलता है। इसको बहुत सारे डॉक्टर एडवाइस करते हैं खांसी के लिए। जिन लोगों को बलगम वाली खांसी है, सूखी खांसी है, सर्दी वाली खांसी है, छाती में बलगम जमा हुआ है, या एस्थमेटिक पेशेंट है, गले में खराश रहती है, गले में दुखन रहती है, या फिर आपको सोते समय आपकी छाती से सीटियाँ सी बजती हैं, तो किसी भी तरह की खांसी है, जो खांसी है, तो उन सभी कंडीशन में इसको इस्तेमाल में लाया जाता है। इस प्रोडक्ट को डॉक्टर अस्थमेटिक पेशेंट को भी देते हैं और खांसी वाले को भी देती हैं। किसी भी प्रकार की खांसी हो, सर्दी लगी हुई हो, गले में खराश हो, फेफड़ों में सूजन हो, फेफड़ों में बलगम जमा हुआ हो, तो इससे इसको लिया जाता है। लेकिन इसको इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर की सलाह लेनी पड़ती है। इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं, जैसे पीने के बाद बॉडी में वाइब्रेशन हो जाना, बॉडी रिएक्शन हो जाना, लूज मोशन हो जाना, वोमिटिंग कमन हो जाना या घबराहट से हो जाना, तो ये साइड इफ़ेक्ट भी हो जाते हैं। तो इसलिए डॉक्टर की देख रेख में इस सिरप को लिया जाता है। मैं आपको कंपोजिशन मैंने बता दिया, यूज मैंने बता दिया, प्राइस मैंने बता दिया, डोज आपका डॉक्टर ही बताएगा आपके हिसाब से। साइड इफेक्ट मैंने बता दिए, आपको कंपनी का क्या नाम है वो बता दिया। एथिकल प्रोडक्ट है, जेनरिक नहीं है, हर मेडिकल से आपको मिल जाएगा। दवाई लेते समय एक्सपायरी डेट का विशेष ख्याल रखना चाहिए। दवाई का ओवरडोज नहीं लेना चाहिए। ये इन्फॉर्मेशन आपकी जानकारी के लिए है। कृपया सेल्फ मेडिकेशन ना करें, दवाई का कोर्स पूरा करें, बच्चों की पहुंच से दवा दूर रखें। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सब कुछ अच्छे से दे दूंगा, वहाँ जाकर आप चेक कर सकते हैं। और ये कंपनी का लोगो है, या यही इंडिकेट करेगा कि आपने ओरिजिनल रेस्पिरा को परचेज़ किया है। बाकी कुछ रहता है मुझे कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट करें, मैं आपको पूरा सपोर्ट करूँगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक यू। एलोपैथिक और आयुर्वेदिक दवाइयों की संपूर्ण जानकारी के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब